A very warm welcome to all the students of class 12 biology. Myself Shivani from St. Javier's High School, Sidwapar, Badalganj. Welcome to third chapter of biology, human reproduction. Students, in this chapter we are going to discuss first the male reproductive system, then the female reproductive system, then gametogenesis. Gametogenesis means formation of male and female gametes, in which we will study two processes, oogenesis and spermatogenesis. Oogenesis means formation of X and spermatogenesis means formation of male sperms. Then after that we will discuss menstrual cycle, which is an important phenomena related to sexual reproduction, but this we will study only in females. After that, fertilization and implantation. You all are well aware that first of all, male and female gamete will fuse, then it will be called as fertilization. After fertilization, there is formation of zygote. Then zygote is followed by the formation and development of blastocyst. This blastocyst is attached to the uterus for further development. So male and female gamete fusion is called as fertilization, and blastocyst attachment to uterus is called as implantation. After that, we will discuss pregnancy and embryonic development. Then after implantation, the embryo starts growing, and until the gestation period is completed, till the time in which baby lives inside the mother's uterus, that is called as pregnancy. After that, parturition and lactation means after the baby is delivered, that is after the completion of gestation period, actually the baby is delivered, that process is called as parturition. And the mother which feeds the baby, the feeding process of mother to her young one is called as lactation. Okay. Now we will discuss one by one in these topics in this chapter. But before starting that, we will start a little bit NCERT reading. As you are aware, humans are sexually reproducing and viviparous. So in the first line it is given, humans are sexually reproducing and viviparous. Sexually reproducing means they produce their young ones after sexual reproduction, that is males have sperms and females have eggs. The egg and sperm fuses. This process is called as fertilization. Second thing it is written is viviparous. There are two kind of organisms. One is viviparous, other one is oviparous. Oviparous are egg-laying organisms. Their digestive system, reproductive system and excretory system have a common opening called cloacal opening. While viviparous organisms are those organisms who give birth to young ones. The reproductive events in humans include formation of gametes, gametogenesis, that is sperms in male and ovum in females. So I have already told you there are some events in human sexual reproduction, and that includes, first of all, the beginning step is formation of gametes, which is called as gametogenesis. Sperms are formed in males and ovum in females. Transfer of sperm into the female genital tract, insemination. You know that female gametes are stationary. We have already studied this concept in the previous chapter also, that male gametes are motile, that is they move, but female gametes are stationary. They remain in that place only where they are form. So movement of male gamete for the fusion with the female gamete is called as insemination. And fusion of male and female gametes, fertilization, leading to the formation of zygote. Once male and female gamete just fuse, it will lead to fertilization and formation of zygote. This is followed by formation and development of blastocyst.
and its attachment to the uterine wall implantation. I right now only told that after the zygote will be formed, then it will be developed into blastocyst and will attach to the wall of uterus, which will be called as implantation. Embryonic development, gestation. Until and unless the baby develops inside the mother womb, that period is called as gestation. Delivery of the baby, parturition. You have learned that these reproductive events occur after puberty. आपको ये याद रखना है कि हम लोगों ने थ्री फेजेस ऑफ सेक्सुअल रिप्रोडक्शन पढ़ा था, प्री रिप्रोडक्टिव फेज, रिप्रोडक्टिव फेज एंड पोस्ट रिप्रोडक्टिव फेज. तो प्री में हम हमारे पास प्राइमरी सेक्स ऑर्गन्स होते हैं, बट वी आर नॉट एबल टू सेक्सुअली रिप्रोड्यूस. व्हेन वी आर एबल टू डू द सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, दैट इज आफ्टर वी हिट प्यूबर्टी, आफ्टर 13 ईयर्स. When we reach our puberty, then our body is able for the sexual reproduction. There are remarkable difference between the reproductive events in the male and the female. So we know male and female body are different in organization, in the meaning of presence of some organs, sexual organs I am talking about, not any other organs. For example, sperm formation continues even in old men, but formation of ovum ceases in women around the age of 50 years. तो यहाँ पे reproductive events में difference क्यों है? क्योंकि puberty की जो age होती है, वो male and female almost 13 to 14 years में ही reach कर जाते हैं, दोनों के ही दोनों. लेकिन जो sperm formation की process है, वो males, human males के अंदर till 80, 90 years, sometimes even until their death, it is continued. In some men, it is continued to 70, 80 years, but in some men, it is continued till it is up to their death, sperm is formed. But in the females, the egg ceases to form at the age of 50. Yani 50 साल की उम्र के बाद females के अंदर ये जो egg बनाने की जो process है वो खत्म हो जाती है, जिसे हम मेनोपॉज की कंडीशन कहते हैं. लेट अस एग्जामिन द मेल एंड फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम इन ह्यूमंस. तो अब हम लोग अपने फर्स्ट टॉपिक पे आते हैं, जो कि है मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम. एक चीज और, ह्यूमंस डू नॉट रिप्रोड्यूस सेक्सुअली. एंड इससे पहले हम लोगों ने कई लोअर ऑर्गेनिज्म के अंदर देखा कि वो लोग एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के मेथड से भी रिप्रोडक्शन करते हैं, बट ह्यूमंस के केस में ऐसा कुछ नहीं होगा. ह्यूमंस के केस में सिर्फ और सिर्फ सेक्सुअल रिप्रोडक्शन ही एक ऑप्शन है यंग वंस को प्रोड्यूस करने का. मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में हम लोग को पता है कि हम लोग दो तरह के सेक्स ऑर्गन के बारे में पढ़ते हैं. एक होता है प्राइमरी सेक्स ऑर्गन, जो कि हमारे बर्थ से प्रेजेंट होता है, और सेकेंडरी जो सेक्स ऑर्गन्स होते हैं, ये प्यूबर्टी के बाद हमारे बॉडी के अंदर या प्यूबर्टी जैसे ही हिट करती है उसके अराउंड ये डेवलप हो जाते हैं. प्राइमरी सेक्स ऑर्गन्स जो है मेल के अंदर वो होते हैं टेस्टिस. कोई भी ये कंफ्यूज नहीं करेगा कि जो पीनिस होता है वो मेल सेक्स ऑर्गन है. मेल सेक्स ऑर्गन क्या है? टेस्टिस. पेनिस जस्ट क्या है? गैमेट ट्रांसफर करने के लिए एक आप कह सकते हैं ऑर्गन है. टेस्टिस के अंदर ही क्या होता है? गैमेट प्रोड्यूस होते हैं, यानी मेल गैमेट, और हार्मोन जो कि मेल हार्मोन होता है वो भी टेस्टिस के अंदर ही प्रोड्यूस होता है. मेल टेस्टिस इज नॉट प्रेजेंट इन बॉडी कैविटी एंड इट इज प्रेजेंट इन पाउच. दिस हैपेंस ड्यू टू अ रीजन बिकॉज स्पर्म प्रोडक्शन इज डन एट द लोअर टेम्परेचर देन आवर बॉडी विच इज टेम्परेचर ऑफ 37 डिग्री सेंटीग्रेड एंड स्पर्म प्रोडक्शन टेम्परेचर इज ओनली 35 डिग्री सेंटीग्रेड. तो आपको पता होगा कि जो ह्यूमन टेस्टिस है वो बॉडी की कैविटी के अंदर नहीं बदी बल्कि बॉडी की कैविटी के बाहर प्रेजेंट होता है. और इसका एक रीजन है कि जो ह्यूमन मेल्स के अंदर स्पर्म प्रोड्यूस होता है, तो स्पर्म के प्रोडक्शन के लिए बॉडी टेम्परेचर से कम टेम्परेचर की रिक्वायरमेंट होती है. यानी नॉर्मली हमारे बॉडी का टेम्परेचर जो है वो 37 डिग्री सेल्सियस होता है, लेकिन स्पर्म को प्रोड्यूस करने के लिए सिर्फ और सिर्फ
35 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर ही रिक्वायर्ड होता है, इसीलिए ह्यूमन टेस्टिस जो है वो बॉडी कैविटी से बाहर की तरफ लोकेटेड होता है। द पाउच इन विच टेस्टिस इज किप्ट इज कॉल्ड स्क्रोटम, यानी कि जिस पाउच के अंदर, ऐसा नहीं कि टेस्टिस इन द ओपन होते हैं, टेस्टिस एक पाउच के अंदर होता है और इस पाउच को हम क्या कहते हैं, स्क्रोटम। अब हम लोग क्या करते हैं, टेस्टिस का एक इनलार्ज स्ट्रक्चर देख लेते हैं। तो ये जो टेस्टिस है वो ऐसा नहीं है कि बॉडी कैविटी से बाहर है तो उसको बॉडी से जो ब्लड वेसल्स के थ्रू जो न्यूट्रिशन और अदर चीज़ें हैं वो सब नहीं चाहिए। तो मान लेते हैं कि ये हमारा एब्डोमिनल कैविटी है, इसी एब्डोमिनल कैविटी से ही जो स्क्रोटम है वो अटैच होके रहता है, ठीक है। अब स्क्रोटम क्या है, जैसे कि अब हम लोगों ने इससे पहले डायफ्राम के बारे में पढ़ा था क्लास 11th में, तो हम लोगों ने ये पढ़ा था कि वो एक एयर टाइट चैम्बर होता है, यानी वहां पे एयर की एंट्री नहीं हो सकती है। लेकिन स्क्रोटम क्या है, स्क्रोटम एक एयर टाइट चैम्बर नहीं है, यहाँ पे ओपनिंग्स होती हैं ताकि उस ओपनिंग से जो न्यूट्रिशन और जो अदर चीजें हैं वो यहाँ पे अंदर आ सके और भी चीजें। तो ये जो ओपनिंग्स होती हैं एब्डोमिनल कैविटी है जहां से स्क्रोटम अटैच होता है, इसे कहते हैं इंग्विनल कैनाल, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होगा कि हमेशा जो बॉडी का टेम्परेचर है, जैसे समर्स में ठीक है, समर्स में 35 डिग्री सेंटीग्रेड स्पर्म प्रोडक्शन के लिए ओके है, लेकिन विंटर्स में क्या होता है, विंटर्स में हमें टेम्परेचर जो है वो तो और ज़्यादा लो हो जाता है, तो हमें उतना भी लो टेम्परेचर नहीं चाहिए, तो बॉडी की जो हीट है वो भी स्क्रोटम्स को मिलती रहे, तो उसके लिए कुछ मसल्स होते हैं जो कि इस रेगुलेशन ऑफ टेम्परेचर में स्क्रोटम के हेल्प करते, क्योंकि स्क्रोटम के अंदर ही टेस्टिस होता है, तो वो टेम्परेचर रेगुलेशन में ये मसल हेल्प करते हैं। तो यहाँ पे दो मसल्स होते हैं, सबसे पहला मसल है क्रीमेस्टर, क्रीमेस्टर जो है वो स्केलेटल मसल है। तो स्केलेटल मसल्स क्या होते हैं, स्केलेटल मसल्स को हम लोग अपने मर्जी के अकॉर्डिंग मूव कर सकते हैं। हम लोग टाइप्स ऑफ मसल पढ़े थे, स्मूथ मसल, स्केलेटल मसल एंड कार्डियक मसल। तो यहाँ पे कार्डियक मसल और स्मूथ मसल्स को हम लोग अपने विल के अकॉर्डिंग मूव नहीं कर सकते हैं, लेकिन स्केलेटल मसल्स जो है वो क्या होते हैं, वॉलंटरी मसल्स होते हैं, वो हमारे विल के अकॉर्डिंग ही मूव करते हैं। तो क्रीमेस्टर एंड डॉटोस दो मसल्स होती हैं, यहाँ पे आपको डायग्राम में दिख रहा होगा कि ये है एब्डोमिनल कैविटी, एब्डोमिनल कैविटी में यहाँ पे दो ओपनिंग है जिसे हम क्या कहते हैं, इंग्विनल कैनाल, और यहाँ पे ये क्या है, स्क्रोटम का, ये स्क्रोटम जो पाउच है, पाउच के अंदर ये जो है टेस्टिस दिख रहा है, तो टेस्टिस के बाहर भी कुछ मसल लाइक स्ट्रक्चर होते हैं जिसमें कि स्क्रोटम के जस्ट बाद वाली जो लेयर होती है मसल की वो क्या होती है, क्रीमेस्टर। क्रीमेस्टर हेल्प किस में करता है, पोजिशनिंग ऑफ स्क्रोटम इन विंटर, यानी विंटर्स में जब स्क्रोटम को क्या करना है और थोड़ा सा कॉम्पैक्ट करना है, उसका टेम्परेचर को बॉडी टेम्परेचर से थोड़ा सा एकदम मेंटेन करके रखना है, तो उसमें क्रीमेस्टर हेल्प करता है, ठीक है। और डॉटस क्या है, डॉटोस एक स्मूथ मसल है, ये भी स्क्रोटम को कॉम्पैक्ट करने का काम करता है, तो कॉम्पैक्ट करेगा, इसकी साइज जो है वो क्या करेगा, छोटी करेगा, ठीक है। अब इस टेस्टिस के अंदर कई जो है वो लोब्यूल्स प्रेजेंट होते हैं, कंपार्टमेंट्स प्रेजेंट होते हैं, जिसे कि क्या कहते हैं, टेस्टिकुलर लोब्यूल्स। इन्हीं टेस्टिकुलर लोब्यूल्स के अंदर कुछ पतली पतली ट्यूब्स होती हैं जिसे हम क्या कहते हैं, सेमिनी फेरस ट्यूब्यूल्स ट्यूब्यूल्स, और ये सेमिनी फेरस ट्यूब्यूल्स जो है वो स्पर्म प्रोडक्शन में हेल्प करती हैं। तो एक लोब्यूल के अंदर 1 से 3 सेमिनी फेरस ट्यूब्यूल्स जो है वो प्रेजेंट होती है, ठीक है। टेस्टिस इज डिवाइडेड इंटू ह्यूज नंबर ऑफ कंपार्टमेंट्स कॉल्ड एज टेस्टिकुलर लोब्यूल्स विच आर अराउंड 250 इन नंबर इन ईच टेस्टिस, यानी एक टेस्टिस के अंदर 250 टेस्टिकुलर लोब्यूल्स प्रेजेंट होती हैं, और हर एक टेस्टिकुलर लोब्यूल्स के अंदर 1 से 3 सेमिनी फेरस ट्यूब्यूल्स प्रेजेंट होते हैं। इनसाइड दिस लोब्यूल्स स्पर्म्स आर प्रोड्यूस, इसी लोब्यूल्स के अंदर एक स्ट्रक्चर होता है जहाँ पे स्पर्म प्रोडक्शन का काम होता है।
In testicular lobules, there are thin tubes called as seminiferous tubules and this produces sperm. तो वो structure जो कि lobules के अंदर present होता है, जो कि sperm production का काम करता है, उसका नाम क्या है? Seminiferous tubules. There are 1 to 3 seminiferous tubules in one lobule. यानी एक lobule के अंदर कितना seminiferous tubules होगा? 1 to 3. तो अब हम लोग क्या करते हैं कि एक lobule यहाँ से उठाते हैं, उसको कट करके देखते हैं. तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो ये क्या है, ये लोब्यूल है. लोब्यूल के अंदर कुछ सेल्स प्रेजेंट होते हैं. तो सबसे पहले जो सेल्स प्रेजेंट होंगे यहाँ पे, जिसे हम कहते हैं लेडिक सेल्स आर इंटरस्टीशियल सेल्स, तो ये क्या होते हैं, ये स्क्रोटम के अंदर और ये सर्टोरी सेल्स के बाहर ये लेडिक सेल्स प्रेजेंट होते हैं. और यही लेडिक सेल्स ही जो मेल मेल सेक्सुअल हार्मोन होता है टेस्टोस्टेरोन, मेल सेक्स ऑर्गन, सॉरी मेल सेक्स हार्मोन टेस्टोस्टेरोन, इसको ये सीक्रेट करने का काम करते हैं. ठीक है, तो अब लोब्यूल के स्ट्रक्चर को हम लोग देख लेते हैं. तो लोब्यूल के स्ट्रक्चर में क्या होता है कि यहाँ पे कुछ सेल्स होते हैं, जैसे कि ये ब्लू कलर से ये दिख रहा होगा, ये जो सेल है इसे कहते हैं सर्टोली सेल्स और नर्व सेल्स और सस्टेंटिकुलर सेल्स. तो ये सर्टोली सेल्स क्या करते हैं, जो ग्रोइंग स्पर्म होता है, इस ग्रोइंग स्पर्म को ये नरिशमेंट देने का काम करते हैं. जो सर्टोली सेल्स होते हैं वो एक दूसरे से बिल्कुल कॉम्पैक्टली अरेंज होते हैं विद द हेल्प ऑफ टाइट जंक्शन. यानी ये जो रेड कलर का स्ट्रक्चर दिख रहा है, ये सेल्स, दो सेल्स जहाँ पे प्रेजेंट हैं वहाँ पे एक जंक्शन है, टाइट जंक्शन. तो टाइट जंक्शन मतलब क्या होता है, जब दो सेल्स बहुत ही कॉम्पैक्टली अरेंज होते हैं एक दूसरे से और उनके बीच में किसी भी चीज को जाने का रास्ता वो पास करने का नहीं देते हैं, उसको हम क्या कहते हैं, टाइट जंक्शन. और इसी सर्टोली सेल्स के बीच में जो स्पर्मेटोगोनिया होता है, स्पर्मेटोगोनिया प्रेजेंट होता है. तो स्पर्मेटोगोनिया क्या है, एक जर्म सेल है. जर्म सेल मतलब कि ये हमेशा डिवाइड करके नए सेल्स जो है वो बनाता है. इसीलिए ह्यूमन मेल्स के अंदर लाइफ लॉन्ग जो स्पर्म प्रोडक्शन का प्रोसेस है वो कंटिन्यू रहता है. तो अभी मैंने जो डायग्राम बताया उसी को मैं एक्सप्लेन कर दे रही हूँ. वी विल टेक वन लोब्यूल एंड कट इट एंड देन ऑब्जर्व इट ट्रांसवर्स सेक्शन. यहां से हम लोगों ने एक लोब्यूल लिया, उसका उसको कट किया और अब ये उसका ट्रांसवर्स सेक्शन जो है वो हम लोग ऑब्जर्व कर रहे हैं. ये देख लीजिए, ये लोब्यूल है, ठीक है, टेस्टिकुलर लोब्यूल. टेस्टिकुलर लोब्यूल को हम कट करेंगे और कट करने के बाद उसका ये टीएस हम लोग देख रहे हैं, ट्रांसवर्स सेक्शन ऑफ अ लोब्यूल, टेस्टिकुलर लोब्यूल. सम स्पेशल सेल्स आर प्रेजेंट इनसाइड द लोब्यूल एंड आउटसाइड ऑफ द सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल कॉल्ड एज लेडिक सेल्स बिकॉज इट प्रोड्यूसेस मेल सेक्स हॉर्मोन्स. यानी कि हम लोग लेडिक सेल्स की बात कर रहे थे, तो लेडिक सेल्स क्या होते हैं, सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स के बाहर, यानी ये क्या है, सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स हैं. तो सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स के बाहर और स्क्रोटम के सेल्स, स्क्रोटम के वॉल के अंदर ये लेडिक सेल्स प्रेजेंट होते हैं. तो ये स्टार लाइक स्ट्रक्चर प्रोड्यूस करते हैं और ये स्टार लाइक स्ट्रक्चर को क्या कहते हैं, एंड्रोजेंस, जो कि क्या प्रोड्यूस करते हैं, मेल सेक्स हार्मोन. सो इम्पॉर्टेंट मेल सेक्स हार्मोन इज टेस्टोस्टेरोन. सर्टोली और नर्स और सस्टेंटिकुलर सेल्स प्रोवाइड नरिशमेंट टू ग्रोइंग स्पर्म एंड आर अटैच टूगेदर विद वन अनदर विद टाइट जंक्शन थ्रू विच नथिंग कैन पास थ्रू. अभी मैंने बताया कि सर्टोली सेल्स जो है वो आपस में टाइट जंक्शन से अटैच होती हैं और इस टाइट जंक्शन से कुछ भी पास आउट नहीं कर पाता है. स्पर्मेटोगोनिया आर स्टेम सेल्स विच कैन मेक मोर नंबर ऑफ सेल्स बाय माइटोसिस एंड आर प्रेजेंट इन ह्यूमन मेल्स मेल्स फ्रॉम प्यूबर्टी एंड समटाइम्स टिल देयर डेथ स्पर्म फॉर्मेशन प्रोसेस इज कंटिन्यूड. अभी मैंने बताया कि स्पर्मेटोगोनिया क्या होते हैं, जर्म सेल्स होते हैं या स्टेम सेल्स होते हैं, यानी कि ये लाइफ लॉन्ग माइटोसिस से डिवाइड कर सकते हैं और ये प्यूबर्टी से ही प्रेजेंट होते हैं. और अभी मैंने बताया कि कुछ मेल्स के अंदर स्पर्म प्रोडक्शन की जो प्रोसेस है वो टिल 1880 ईयर्स तक चलती है और
कुछ के अंदर अंटिल योर डेथ देयर दिस प्रोसेस ऑफ स्पर्म फॉर्मेशन इज कंटिन्यूड. ओके, सो मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम इज लोकेटेड इन द पेल्विस रीजन. मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम कहाँ पे प्रेजेंट है? पेल्विस रीजन. इस रीजन को क्या कहते हैं? पेल्विस रीजन. पेल्विस. इट इंक्लूड्स अ पेयर ऑफ टेस्टिस अलॉन्ग विथ एक्सेसरी डक्ट्स ग्लैंड्स एंड द एक्सटर्नल जेनिटेलिया. तो यहाँ पे मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में सबसे पहले पेयर ऑफ टेस्टिस हो गया, कुछ एक्सेसरी डक्ट्स ग्लैंड्स एंड एक्सटर्नल जेनिटेलिया भी जो है वो प्रेजेंट होता है. द टेस्टिस आर सिचुएटेड आउटसाइड द एब्डोमिनल कैविटी विद इन अ पाउच कॉल्ड स्क्रोटम. अभी मैंने ये जो बताया है वही मैं एनसीईआरटी से ही रीड कर रही हूँ. तो टेस्टिस कहाँ पे है? एब्डोमिनल कैविटी से बाहर है, यानी कि ये हमारी एब्डोमिनल कैविटी है, इससे ये बाहर है और एक पाउच के अंदर सिचुएटेड है, जिसे हम क्या कहते हैं? स्क्रोटम. द स्क्रोटम हेल्प्स इन मेंटेनिंग द लो टेम्परेचर ऑफ द टेस्टिस, 2 to 2.5 degree लोअर देन द नॉर्मल इंटरनल बॉडी टेम्परेचर नेसेसरी फॉर स्पर्मेटोजेनेसिस. तो स्क्रोटम किसमें हेल्प करता है? मेंटेनिंग द बॉडी टेम्परेचर ऑफ टेस्टिस. टेस्टिस को जो हमारा इंटरनल बॉडी टेम्परेचर है उससे 2 to 2.5 degree कम टेम्परेचर चाहिए स्पर्मेटोजेनेसिस करने के लिए. स्क्रोटम इसी टेम्परेचर को रेगुलेट करने में हेल्प करता है. इन एडल्ट ईच टेस्टिस इज ओवल इन शेप विद अ लेंथ ऑफ 4 to 5 centimeter एंड अ विथ ऑफ 2 to 3 centimeter. जो एडल्ट मेल के अंदर जो टेस्टिस का जो शेप होता है वो ओवल होता है, लेंथ जो है वो 4 to 5 centimeter होती है एंड उसकी विथ यानी चौड़ाई कितनी होती है? 2 to 3 centimeter. द टेस्टिस इज कवर्ड बाय अ डेंस कवरिंग. ईच टेस्टिस हैज अबाउट 250 कंपार्टमेंट्स कॉल्ड टेस्टिकुलर लोब्यूल्स. तो टेस्टिस क्या है? ये जो टेस्टिस है ये इसके बाहर आप देख ही रहे हैं, 3-3 layer की कवरिंग है, तो डेंस कवरिंग हो गई. और अभी मैंने बताया कि टेस्टिस के अंदर ये स्मॉल स्मॉल कंपार्टमेंट्स होते हैं, तो एक टेस्टिस के अंदर 250, इसके अंदर 250 जो स्मॉल कंपार्टमेंट्स, जिसे कि हम लोग क्या कहते हैं? टेस्टिकुलर लोब्यूल्स. ईच लोब्यूल कंटेन्स 1 to 3 हाईली कॉइल सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स इन विच स्पर्म्स आर प्रोड्यूस. अभी बताया कि एक एक लोब्यूल के अंदर 1 to 3 सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स जो है वो प्रेजेंट होते हैं, हाईली कॉइल्ड होते हैं. मतलब ये अभी ये देखिए कॉइलिंग प्रेजेंट है. और इसका काम क्या है? स्पर्म्स को प्रोड्यूस करना. ईच सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स इज लाइंड ऑन इट्स साइड इनसाइड बाय 2 types ऑफ सेल कॉल्ड मेयर जर्म सेल्स, स्पर्मेटोगोनिया एंड सर्टोली सेल्स. तो आप हम लोगों ने देख लिया कि दो तरह का सेल है, एक स्पर्मेटोगोनिया और दूसरा सर्टोली सेल्स. तो सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स के अंदर इसी दो तरीके से ये जो सेल्स हैं वो लाइंड अप हैं. द मेल जर्म सेल्स आर सेल्स अंडरगो मियोटिक डिविजन्स फाइनली लीडिंग टू स्पर्म फॉर्मेशन. तो ये जो मेल जर्म सेल्स होते हैं इसके अंदर क्या होता है? मियोसिस होती है, ताकि स्पर्म फॉर्मेशन को ये लीड कर सके. वाइल सर्टोली सेल्स प्रोवाइड न्यूट्रिशन टू द जर्म सेल्स. तो सर्टोली सेल्स का काम क्या है? वो बस स्पर्मेटोगोनिया को क्या करती है? नरिशमेंट प्रोवाइड करती है, इसीलिए इसको नर्स सेल्स भी कहते हैं. द रीजन्स आउटसाइड द सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स कॉल्ड द इंटरस्टीशियल स्पेसेस कंटेन स्मॉल ब्लड वेसल्स एंड इंटरस्टीशियल सेल्स और लेडिंग सेल्स. अभी मैंने बताया कि यहाँ पे क्या स्क्रोटम के अंदर और सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स के बाहर एक सेल्स होते हैं इंटरस्टीशियल स्पेसेस में, इसीलिए कई बार लेडिक सेल्स को इंटरस्टीशियल सेल्स भी कहते हैं. ठीक है, तो ये क्या है? इनके अंदर स्मॉल ब्लड वेसल्स होते हैं. और लेडिक सेल्स का काम क्या है? दे सिंथेसाइज एंड सिक्रीट टेस्टिकुलर हॉर्मोन्स कॉल्ड एंड्रोजेंस. अदर इम्यूनोलॉजिकली कॉम्पिटेंट सेल्स आर ऑल्सो प्रेजेंट. सो बाई दिस मच एक्सप्लेनेशन ऑफ दिस टॉपिक इज ओवर. इन टुमारोज वीडियो ऑल्सो वी विल कंटिन्यू दिस टॉपिक ओनली. प्लीज लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब माई चैनल. And if you are having any kind of problem in the chapter, kindly ask me. And please, as the chapters are being completed, along with that, try to complete your notes and question answers also. Stay home, stay safe, but continue your studies. Thank you.